तो वेलकम है आप सबका फिर से एक यूट्यूब वीडियो में। हम जा रहे हैं सर्विस कराने। देखते हैं यार ऑडियो कैसा रिकॉर्ड हो रहा है। I won't go down to the parties that my eyes are shut and they're glowing red. I don't need sleep 'cause it's all in my head. It's all in my head. It's all in my head. You can find me on the dance floor, moving like a zombie for sure. My skin is looking paler. I'll figure it out later. Don't be so concerned. It's exaggerated. I wanna go down to the parties that my eyes are shut and they're glowing red. I don't need sleep 'cause it's all in my head. It's all in my head. It's all in my head. You can find me on the dance floor, moving like a zombie for sure. My skin is looking paler. I'll figure it out later. Don't be so concerned. It's exaggerated. तो ये हो चुकी है बाइक सर्विस। हो गया तो नहीं ठीक है। मेरे दोस्त ने अपनी बाइक हो चुकी है सर्विस और हम निकल रहे हैं घर के लिए। बढ़िया चल रही है बाइक, एक नंबर लग रही है भाई। दिल खुश कर देता है, दिल खुश। पहले से पिकअप बढ़ गया बहुत बढ़िया वाला। वो जो ब्रेक वाली चीज बोली है ना, वो महसूस हो रही है मेरे को। सही बोला इन्होंने कि वो ब्रेक पैड लगवाना ना जरूरी है यार। वो ब्रेक में मसला ये है कि यार इंडिकेटर का क्या हो गया इसमें, अपने आप चालू हो जाएगा इंडिकेटर। लास्ट टाइम भी यही चीज थी। मैं गया था एक जगह पे, तो उन्होंने मेरे को बताया कि ब्रेक पैड 2200 रुपये का कुछ ऐसे। हाँ, एक बोला था शायद। अब इतना महंगा था, मुझे लगा यार इतना महंगा ब्रेक पैड। तो मुझे लगा शायद सच है या झूठ बोल रहा है।
या वो चीज मिलेगी भी कि नहीं मिलेगी, कॉपर बोल के कुछ और दे दे मेरे को, भरोसा नहीं हो रहा था। इंडिकेटर में कुछ हो रहा है, इंडिकेटर अपने आप ऑन हो जा रहा है? मतलब इंडिकेटर में अपने आप ऑन हो रहा है, बंद भी हो गया, जल जा रहा है बीच में। इसका लेफ्ट साइड वाला स्विच है ना, खराब है वो। मैं ये चीज सोच रहा था कि ना इसमें अगर पल्सर वाले वो लग जाए, जैसे ये हो गया अपने आप ऑन इंडिकेटर। हाँ वो गड्ढे वड्ढों से हो रहा है, जैसे गड्ढे वड्ढे में जा रही है ना कोई, इंडिकेटर ऑन हो जा रहा है। नहीं जैसे मेरे को दिख रहा था दूर से कि अभी 10 या 15 सेकंड है, कोई मैं निकलता नहीं, मैं सोचता हूँ कि नहीं आराम से जाके रोक लूँ, क्योंकि बाइक पे जाके फिर रुकेगी नहीं। अभी तो बहुत कम लग रही है ब्रेक, बहुत ज्यादा कम, एकदम हल्की हल्की। फिर कुछ ना थोड़ा ऐसा भी लगता है मेरे को कि जब नई नई बाइक सर्विस होती है ना, पॉलिश वॉलिश लगती है, तो ब्रेक इतना काम करती नहीं है। हवा वाला है या नहीं? भैया हवा। तो इसमें कौन सा डाल दिया भाई, प्रेशर डलेगी उसमें? ठीक है तीनों भाई, खुले। चलो भाई डलने की जो भी डल गई। चलो भाई तेल की टंकी होगी दे सकती हूँ। खुशबू भाई, खुशबू बहुत ज्यादा। तेल की डंडी होगी 3, मतलब टंकी चल रही है सही। व्हीली लगानी आ गए, व्हीली एक टायर पे, ऐसे निकलते टाइम लगता है, एक टायर पे लेना उठा के सीधे। अजीब सा लग रहा है यार, ब्रेक वाली बात उसकी टनक गई मेरे दिमाग में। नहीं यार, पहले भी मेरे साथ ना ऐसा हुआ है कि पैसों के चक्कर में मैंने ब्रेक पैड डलवाया नहीं है। ब्रेक यार हाँ, मतलब महंगा है तो थोड़ा वो लगता है मन में कि उतनी की तो सर्विस हो जाएगी, और जब बंदा ही नहीं रहेगा, गाड़ी नहीं रहेगी, तो क्या ही सर्विस होगी, अपनी सर्विस हो जाए ब्रेक के चक्कर में, दिन बात के किसी दिन। अरे यार होता यही है, जब मैं सुबह जा रहा होता हूँ ना ऑफिस, तो मैं आराम आराम से चलाता हूँ यही स्पीड से,
کیونکہ اگر کوئی بچہ بچہ کودتا ہے سامنے یا کوئی رکشا وکشا آ جاتا ہے، میرے کو بہت وہ لگتا ہے ڈر. پتا نہیں یار اس نے ہوا نہیں ڈالی. اس نے بس 10 روپے کے چکر میں پپلو بنا دیا. لگی نہیں رہی ٹائر میں ہوا ہے. پریشر نہیں ہے، پریشر نہیں ہے. فون تو گھر سے آ رہا ہوگا. پتا نہیں کیمرے میں بھی آ رہا ہوگا، نہیں آ رہا ہوگا، یا ریکارڈ ہو رہا ہوگا یا نہیں.